हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि एचपी लैपटॉप में बैटरी कैसे लगाते हैं। आज हम बैटरी और रैम दोनों चीज़ें इसमें लगाने वाले हैं, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला स्टेप क्या है, आपको पहले सारे स्क्रूज ओपन करने हैं इसके। किसी भी पेचकस से या स्क्रू ड्राइवर से, जो भी आपके पास है, उससे ओपन कर लेने सारे स्क्रूज। तो फटाफट सारे स्क्रू ओपन करने हैं। अब हम स्क्रू ये ब्लेड से इसको ओपन करेंगे साइड क्लिक करके। और इसमें लॉक होते हैं, कुछ ज़्यादा कुछ नहीं होता। 2-3 लॉक ओपन होने के बाद आप हाथ से भी इसको ओपन कर सकते हैं कवर को। तो अब हम हाथ से ओपन करते हैं इसको। तो ये है हमारी बैटरी की जगह। इसमें बैटरी ऑलरेडी नहीं है और रैम का स्लॉट खाली है, तो हम नई रैम लगा देंगे इसमें। रैम लगाने के बाद आपको बैटरी भी लगा देनी है। तो बैटरी हमने ओपन कर ली है, तो बैटरी भी लगा देते हैं। आपको इसके जो एरो जैसे ये पेच लगे होते हैं, तो ध्यान रखना है। तो इसको सेट करते हैं, ये सेट हो जाएगी। तो यहाँ पे अभी सेट नहीं हो रही, तो एक बार निकाल के फिर से सेट करते हैं इसको। ये हो गया। अब हम इसके स्क्रूज लगा देते हैं। सारे स्क्रूज लगा देने हैं आपको।
अब हमने सारी चीज़ें लगा दी और पैक कर दिया इसको। अब सारे स्क्रूज लगा देने हैं इसके। हमें वहीं ऑन करना था, पहले एक बार ऑन करके देख लेना चाहिए था। कई बार क्या होता है रैम वगैरह लूज रह जाती है, उसके बाद फिर से खोलना पड़ता है। तो अभी मैं तो क्या कर ही देता हूँ, मैंने पैक कर दिया, क्योंकि आपको चेक कर लेना एक बार। अब हम लैपटॉप को ऑन करके देखते हैं एक बार। थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि बैटरी भी नहीं थी इसमें। और ध्यान रहे आपने नई बैटरी लगाई तो आपको फर्स्ट टाइम चार्जर लगाकर ही ऑन करना है। तो चार्जर हम लगाते रहते हैं इसमें। और जब आप चार्जर लगाकर ऑन करेंगे, जब भी थोड़ा सा टाइम लेगा ऑन होने में फर्स्ट टाइम, पर इसमें भी आ जाना चाहिए था पर तो डिस्प्ले, तो इसमें कुछ प्रॉब्लम है, तो इसको शायद फिर से ओपन करना पड़ेगा। तो फिर से ओपन करना पड़ेगा इसको। तो इसको हम पहले बंद करते हैं। इसका कवर फिर ओपन करना है आपको, सारे स्क्रू ओपन करने हैं। तो जैसे मैंने पहले बताया था, ब्लेड की तरीके से इसको ओपन करना है और फिर हाथ से ओपन करना है। और इसका कवर ओपन हो जाएगा। अब आपको एक बार रैम निकाल के अच्छी तरह से फूक वगैरह मारकर साफ़ करके ब्रश से फिर रैम को लगा देना है। अब आपको पहले ऑन करके देख लेना कि ऑन होता है या नहीं। इस बार मैंने पैक नहीं किया। चार्जर लगाते हैं और ऑन करते हैं। थोड़ा सा टाइम लेगा अभी भी, क्योंकि अभी ऑन नहीं हुआ था।
अगर एक बार डिस्प्ले आ गया फिर आपका जल्दी आ जाया करेगा डिस्प्ले, क्योंकि बैटरी नहीं थी इसमें, बैटरी लगी हुई नहीं थी और हमने नई बैटरी लगाई है। तो फैन चल रहा है, ठीक है, रीस्टार्ट नहीं हो रहा। थोड़ा सा टाइम लेता है, तो आप देख सकते हैं ये एरर आ रहा है। अभी आपको सिंपल एंटर कर देना, क्योंकि बैटरी नहीं थी उसका एरर है ये। जब आप एंटर कर देंगे तो ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट होकर आपके एचपी का लोगो आएगा पहले, और उसके बाद आपकी जो विंडोज़ है वो स्टार्ट हो जाएगी। काफ़ी टाइम से बंद था इसलिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लिया है, बाकी ये जल्दी स्टार्ट हो जाता है। तो ये स्टार्ट हो जाएगा, तो ये स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ से शट डाउन कर देना है पहले, और इसको पैक कर देना है। बस हमने यही चेक, डिस्प्ले चेक करने के लिए बस इसको ऑन किया था, अभी हमने प्रॉपर बंद नहीं किया इसको। अब इसको पूरी तरह से प्रॉपर बंद कर देना है, शट डाउन कर देना है। मैं रैम चेक करा देता हूँ, मैंने रैम 8 GB की लगाई है इसमें। तो यहाँ आप देख सकते हैं 12 GB रैम हो गई है। यहाँ 4 GB रैम की, 8 4 12, टोटल 12 GB रैम हो गई है। शट डाउन कर देता हूँ मैं। इसके बाद इसके कवर को फिक्स करके इसके सारे स्क्रूज लगा देने हैं। दोस्तों इस टाइम क्या है, रैम और एसएसडी के रेट बहुत ज़्यादा ही बढ़ गए हैं, इसलिए कस्टमर जो है बहुत कम हो गया है। पहले जो थी 8 GB रैम 3000 के अंदर आ जाया करती थी। तो प्रॉपर हमने सारे स्क्रूज लगा दिए हैं इसके। इस तरीके से आप अपने लैपटॉप में या किसी भी लैपटॉप में बैटरी और रैम को अपग्रेड कर सकते हैं। तो मिलेंगे अगली वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद। इसके बाद सारा इसको सेटअप करके आपको एक और चेक कर लेना है। ये हमने पैक करने के बाद ऑन किया है। एक बार हम रीस्टार्ट करके देख लेंगे इसको कितना स्पीड आ रहा है इसका, क्योंकि रीस्टार्ट जो होता है काफ़ी लेट होता है इस लैपटॉप से। तो एक बार इसकी स्पीड चेक कर लेते हैं। तो सिंपली हम इसको रीस्टार्ट करते हैं। रीस्टार्ट में ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट लगना चाहिए। वैसे तो 1 मिनट से कम ही लगना चाहिए, क्योंकि i3 प्रोसेसर है इसमें। तो बूट जल्दी हुआ है।
तो हमारा विंडो स्टार्ट हो गया। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।